ओम। भारत की हर गली में कहानी है, हर पर्वत एक गीत है, हर नदी कुछ न कुछ गुनगुनाती है। हमारे यहाँ नाद ब्रह्म यानी साउंड ऑफ डिवाइन की कल्पना, भगवान शिव का डमरू सृष्टि की पहली ध्वनि है, माँ सरस्वती की वीणा विवेक और विद्या की लय है, श्री कृष्ण की बांसुरी प्रेम और सौंदर्य का अमर संदेश है, विष्णु जी का शंख ध्वनि सकारात्मक ऊर्जा का आह्वान। और इसलिए ही मैं कहता हूं, ये क्रिएट इन इंडिया, क्रिएट फॉर द वर्ल्ड का सही समय है।